एकता कपूर का फेमस रोमांटिक शो बड़े अच्छे लगते हैं कि सीजन 2 में अब कुछ बदलाव नजर आने वाला है। खबर है कि इस शो के लीड रोल राम कपूर और साक्षी तन्वर की जगह अब नए सीजन में पवन शंकर और आमना शरीफ दिखेंगे। यानी कि राम और साक्षी के फैंस के लिए तो ये बुरी खबर है। इस शो की जान तो ये दोनों ही माने जाते थे। वेल, नए चेहरे के साथ साथ नई कहानी भी ऑडियंस को नजर आएगी।